चतुर गधा और डरपोक शेर। गधा आंखें आकाश की ओर उठाकर भारी आवाज में सोचता है। कभी ये जंगल शेर की दहाड़ से कांपा करता था। उसके एक इशारे पर जानवरों की सांसें थम जाया करती थीं। और आज वही शेर अपनी गुफा में छिप कर बैठा है, जैसे कोई बूढ़ा सिपाही जो तलवार पकड़ने से डरता हो। हे प्रकृति की लीला, तूने भी क्या समय दिखा दिया कि एक गधा जंगल की हालत पर चिंता कर रहा है और शेर, वो अब सिर्फ एक नाम रह गया है। दूर से लोमड़ी आती है, उसकी चाल में चालाकी है, आंखों में शरारत, मुस्कुराती है। लोमड़ी कुटिल मुस्कान के साथ, गधे भैया, तू तो जैसे जंगल का दार्शनिक बन गया है। कल तक जो गड्ढों में गिरकर चिल्लाता था, आज वह जंगल के राजा की दशा पर प्रवचन दे रहा है। लेकिन बात तो तूने 16 आने सच कही है। ये जंगल अब पहले जैसा नहीं रहा, और इसका कारण सिर्फ एक है, हमारा डरपोक राजा शेर। गधा धीरे से मुस्कुराकर, लोमड़ी बहन, जब राजा अपनी आंखों में डर पाल ले, जब वो अपने ही साए से डरने लगे, तो समझ लो कि सत्ता अब केवल मुकुट तक सीमित रह जाती है। और जहां सत्ता सिर्फ नाम की हो, वहां चालाक दिमाग असली ताकत बन जाते हैं। तो देखना, बहुत जल्द इस जंगल का असली नेता कौन होगा, ये वक्त खुद तय करेगा। और शायद वो मैं हो सकता हूँ। गधा, लेकिन बुद्धिमान गधा। गुफा से धीमी चाल में शेर निकलता है। उसकी चाल में थकावट है, आंखों में चिंता की परछाई है और गर्दन झुकी हुई। शेर धीमी, भारी और उदास आवाज में, गधा, लोमड़ी, मुझे अब अपनी ही परछाई डराने लगी है। रातों को नींद नहीं आती। सपनों में मुझे अपनी ही दहाड़ सुनाई देती है, लेकिन वह दहाड़ अब जंगल को हिला नहीं पाती। वह दहाड़ अब खुद मेरी हंसी उड़ाती है। क्या तुम भी यही सोचते हो कि मैं अब उस सिंहासन के लायक नहीं रहा जिस पर बैठकर मैंने वर्षों तक जंगल पर राज किया? लोमड़ी धीरे धीरे पास आकर उसकी आंखों में झांकती है। राजा जी, सच कहूँ तो जंगल अब आपकी ताकत से नहीं, आपकी कमजोरी से आपको जानने लगा है। जंगल में हवा तो वही है, सूरज भी वही है, जानवर भी वही है, पर जब राजा की सांसों में ही डर की गंध हो, तो जंगल तकलीफ में आ ही जाता है। आपने डर को दोस्त बना लिया है, और यही आपकी सबसे बड़ी हार है। गधा सीने पर हाथ रखकर ठहराव और दृढ़ता से, राजा जी, एक पुरानी कहावत है, अगर सेनापति युद्ध के पहले ही डर से हार मान ले, तो सेना की तलवारें भी जंग खा जाती हैं। आपने जंग का सामना करने के बजाय उससे मुंह मोड़ लिया है। मैं कहता हूँ, आप कुछ समय के लिए विश्राम कीजिए, ध्यान योग करिए, अपने मन के भीतर की शांति को खोजिए, और तब तक जंगल की देखभाल मुझे सौंप दीजिए। मैं वादा करता हूँ कि आपकी गद्दी की लाज रखूंगा और आपकी प्रजा को अपनी जान से भी ज्यादा सुरक्षित रखूंगा। शेर भौचक्का होकर, तू ये क्या कह रहा है गधे? तू जंगल का संचालन करेगा? तू जो आज तक कंटीली झाड़ियों में फंसकर रोता रहा, तू जिसके कह कहे सारे जंगल में मजाक बन चुके हैं, तो तू जंगल की व्यवस्था संभालेगा? गधा चुपचाप मुस्कुराकर फिर तेज स्वर में, हाँ, मैं वही गधा हूँ जिसने जीवन भर दूसरों का बोझ उठाया है, जिसने अपमान सहकर भी कभी हार नहीं मानी, जिसने हर ठोकर को सीख में बदला और हर चोट को हथियार। मैं वही गधा हूँ जो चालाकी को तलवार और बुद्धि को ढाल मानता है। और याद रखो शेर भाई, तलवार से बड़ी ताकत बुद्धि की होती है। लोमड़ी मन ही मन मुस्कुराती हुई, वाह गधे, तू तो राजनेता निकला। जहां शेर की दहाड़ मध्यम पड़ी, तूने अपनी बातों की गूंज से सबको सोचने पर मजबूर कर दिया। ये जंगल अब एक नया अध्याय लिखने जा रहा है, और मैं इसका सबसे चतुर गवाह बनूंगी। शेर गहराई से सोचते हुए धीरे से सिर झुकाता है। शायद मैं सच में थक गया हूँ। जंगल अब मेरी दहाड़ का इंतजार नहीं करता। मुझे कुछ समय चाहिए खुद को फिर से खोजने का, और शायद तू सही है गधे, ये समय अब तेरा है। गधा आंखों में चमक के साथ दोनों हाथ ऊपर उठाकर, तो सुन लो सारे जंगलवासियों, आज से जंगल की गद्दी, जंगल की व्यवस्था, जंगल की मर्यादा सब मेरे हाथों में है। मैं चालाकी से चलूंगा, बुद्धि से शासन करूंगा, और शांति से इस जंगल को नई दिशा दूंगा। मैं वादा करता हूं कि ये जंगल अब डर के नहीं, समझदारी के उसूलों से चलेगा।
लोमड़ी धीरे धीरे बोलती है, दूर आसमान की ओर देखते हुए। जब गधा बोलता है और शेर चुप हो जाता है, तब समझ लो कि जंगल में राज बदल चुका है। अब देखना यह है कि इस चुप्पी की गहराई में क्या छिपा है, एक नई सुबह या एक और भयावह रात। जंगल का वही मैदान। अब चारों तरफ गधे के शासन की चर्चा है। एक ऊंचे पत्थर पर गधा बैठा है, सिर ऊंचा, गर्दन अकड़ी हुई और चारों ओर जानवर खड़े हैं। शेर अब गुफा में ध्यान में लीन है। लोमड़ी गधे के पास खड़ी है, हल्की मुस्कान के साथ। गधा गर्व से गरजते हुए ऊंचे स्वर में, सुनो मेरे जंगलवासियों, वो दिन लद गए जब तुम्हें डर के साए में जीना पड़ता था। जब हर सुबह यह सोचकर आंख खुलती थी कि कहीं शेर की भूख तुम्हारे जीवन से ज्यादा न हो जाए। आज का दिन नया है और आज से इस जंगल की हर घास, हर पेड़, हर जलधारा सब मेरी देख रेख में है। मैं वो गधा हूँ जिसने दुखों को सीढ़ी बनाया और मजाकों को ताकत। अब ये जंगल मेरी बुद्धि के अनुसार चलेगा, न कि किसी खून की प्यास के अनुसार। लोमड़ी धीरे से मुस्कुराकर, गधे भैया, तू तो जैसे जंगल का सम्राट बन गया है। तेरे शब्दों में अब इतना गुरूर आ गया है कि लगता है जैसे तू जन्मजात नेता रहा हो। पर एक बात कहूं, जंगल चलाना आसान नहीं है। जानवरों की भूख, उनके डर, उनकी चालाकियां, ये सब कागजी बातें नहीं। इन्हें समझने के लिए केवल किताबों का ज्ञान नहीं, दिल की आग चाहिए। गधा आंखें तरेरते हुए स्वर में तेजी लाकर, लोमड़ी, तो ये मत भूल कि मैं वो गधा हूं जिसे सबने ना समझ समझा, लेकिन उसी ना समझ ने आज जंगल की सत्ता संभाल ली है। अब मैं किसी की सलाह नहीं, केवल आदेश सुनूंगा। जंगल में अब वही होगा जो मैं चाहूंगा, और जो मेरी मर्जी के खिलाफ जाएगा वो खुद को पेड़ की शाख से लटकता पाएगा। दृश्य थोड़ा बदलता है। लोमड़ी अकेले में सोच रही है। उसकी आंखों में चालाक चमक है, उसके होंठों पर धीमी हंसी है। लोमड़ी मन ही मन बड़बड़ाते हुए, वाह रे गधे, तुझे तो सत्ता का स्वाद लगते ही तू खुद को जंगल का भगवान समझने लगा। तू भूल गया कि सत्ता तो बहता पानी है, कभी हाथ में नहीं टिकती। और मैं वो लोमड़ी हूं जो पानी की धार को मोड़ना जानती है। तू अपनी चालाकी पर इतरा रहा है, पर असली चाल तो अब मैं चलूंगी। गुफा के भीतर शेर ध्यान की मुद्रा में बैठा है, आंखें बंद पर कान खुले हैं। शेर मन ही मन, ये गधा, ये लोमड़ी, दोनों की चालें अब मेरे कानों तक आ रही हैं। मैं चुप हूं, इसका मतलब ये नहीं कि मैं अंधा हूं या बहरा। मैं अपने भीतर की ताकत को फिर से जगा रहा हूं, क्योंकि जंगल की मिट्टी अब मेरी खामोशी को आवाज देने लगी है। बहुत सह लिया, अब समय है लौटने का। पर मैं लौटूंगा तब जब वो गधा अपने ही जाल में फंस चुका होगा, और वो लोमड़ी अपनी चालों में उलझ चुकी होगी। दृश्य फिर मैदान में लौटता है। गधा अपने सिंहासन जैसे पत्थर पर बैठा है। जानवर उसकी तरफ डरे हुए नजर से देख रहे हैं। गधा उंगली उठाकर गरजते हुए, ये जंगल अब डर से नहीं, आदेश से चलेगा। मैं किसी की विनती नहीं सुनूंगा। मैं अब जंगल के लिए कानून बनाऊंगा, और वो कानून पत्थर पर खुदे होंगे। आज से कोई भी जानवर बिना मेरी आज्ञा के शिकार नहीं करेगा, पानी नहीं पिएगा, झुंड नहीं बदलेगा। मैं इस जंगल को अनुशासन का पाठ पढ़ाऊंगा, और जो मुंह से आया और जो नहीं मानेगा उसे सबक मिलेगा, ऐसा जो उसकी आने वाली 7 पुश्तों को याद रहेगा। लोमड़ी धीरे से मीचा या ये ठीक है, धीरे से मीचा या ये त्यो मानो बाइटे बास्टिया, मुस्कुराकर पूछती है। पर गधे भैया, तू भूल तो नहीं गया कि तू राजा बना है, भगवान नहीं। जंगल का नेतृत्व ताकत से नहीं, विश्वास से चलता है। तू डर का नया रूप मत बन, नहीं तो एक दिन तेरे अपने ही तुझे उसी पत्थर से गिरा देंगे जिस पर तू आज है। क्या तू आज बैठा है? गधा गुस्से में गरजते हुए पैर पटक कर, लोमड़ी, तू ज्यादा बोलने लगी है। तू ये मत समझ कि तेरा चालाक दिमाग मेरी सत्ता को डगमगा देगा। मैं सब समझता हूँ, तू मेरी दोस्त बनकर मेरी कमजोरियां टटोलना चाहती है। लेकिन याद रख, अब मैं वो भोला गधा नहीं, मैं जंगल का राजा हूँ, और इस जंगल में अब सिर्फ मेरी मर्जी चलेगी। दृश्य शेर की गुफा के बाहर एक नीम का पेड़। शेर वहां ध्यान की मुद्रा से बाहर निकलता है, लंबी सांस लेता है। शेर आकाश की ओर देखकर,
जंगल को मेरे सन्नाटे ने हिला दिया है। अब मेरी दहाड़ उसे फिर से जगाएगी, पर मैं सीधे नहीं लौटूंगा। मैं देखूंगा कि ये गधा अपनी सत्ता में क्या क्या भूल करता है और लोमड़ी क्या नया रंग भरती है। ये खेल अब शुरू हुआ है और वो संत सांस तक मैं सब देखूंगा और अंत में सिर्फ एक ही रहेगा, शेर। जंगल की खुली चौपाल, दोपहर का समय है। आसमान में बादल है, माहौल भारी है। गधा ऊंचे तख्त पर बैठा है, सामने जंगल के जानवर बैठे हैं। लोमड़ी एक कोने में खड़ी है, उसकी आंखें शांत पर गहरी हैं। शेर अब भी कहीं नहीं दिखता, लेकिन उसकी गैर मौजूदगी अब सबको खलने लगी है। गधा छाती चौड़ी करके गरजते हुए, जंगलवासियों, मैं वो गधा हूं जिसने खुद को उपहास से उठाकर सत्ता की गद्दी तक पहुंचाया है। आज मैं कहता हूं, इस जंगल में अब कोई डर नहीं, क्योंकि डर अब सिर्फ मेरे आदेशों से जुड़ा है। जो मेरी मर्जी मानेगा वो सुरक्षित है, जो सवाल उठाएगा वो मिटा दिया जाएगा। जंगल अब बुद्धि से चलेगा, भावनाओं से नहीं। और मैं अब सिर्फ राजा नहीं, मैं अब जंगल का नियम बन चुका हूं। लोमड़ी धीरे से आगे बढ़ती है, एक लंबा घूंट हवा में भरती है। गधे भैया, तुमने सत्ता पाई, पर क्या तुमने उस सत्ता का अर्थ समझा? राजा वही होता है जो सबकी चिंता करे, न कि वो जो खुद को देवता मान बैठे। तुम्हारी सत्ता में अनुशासन नहीं, अत्याचार है। तुम्हारी भाषा में नेतृत्व नहीं, अभिमान है। तुम्हारा शासन जंगल को जोड़ नहीं रहा, तोड़ रहा है। और हर वो राजा जिसने प्रजा की सांसें कैद करने की कोशिश की, इतिहास गवाह है, वो खुद अपने ही सिंहासन में दफन हो गया। गधा, आंखें लाल, स्वर कांपता हुआ मगर घमंड से भरा। लोमड़ी, तू एक चालाक दिमाग है, लेकिन तू ये भूल मत कि मैं अब गधा नहीं, जंगल का सम्राट हूँ। तेरे जैसे सवाल पूछने वालों की जगह अब यहाँ नहीं। अगर तूने एक और बार मेरी सत्ता को ललकारा, मैं तुझे उसी जगह फेंक दूंगी जहां तुझे खुद की परछाई भी दिखाई न दे। अचानक जंगल के सबसे पुराने रास्ते से एक दहाड़ गूंजती है, इतनी तीव्र कि आसमान में बैठे कौए उड़ जाते हैं और गधा कांप उठता है। शेर धीरे धीरे गुफा से बाहर आता है, उसकी चाल शांत है, आंखों में चमक है, पर शब्दों में गरज है। गधा, जब सिंह चुप होता है तो जंगल सोता है, लेकिन जब वही सिंह जागता है तो पूरा जंगल अपने असली राजा को पहचान लेता है। मैं लौटा नहीं, मैं सिर्फ अपने सिंहासन को देखने आया हूं। क्या अब भी वहां सम्मान बचा है, या तूने उसे अपनी हंसी में डुबो दिया? गधा हड़बड़ाते हुए मगर दिखाने की कोशिश करता है कि वो डरा नहीं। शेर भाई, मैं तो बस जंगल को चलाने की कोशिश कर रहा था। जब आप ध्यान में थे तब मैंने जिम्मेदारी ली थी। मैं तो बस सेवा कर रहा था। शेर धीरे से मुस्कुराता है, लेकिन उसकी आंखों में आग है। सेवा? तूने सेवा की या सत्ता का नशा पिया? तूने जंगल को बांधा नहीं, तूने उसे अपनी जंजीरों में जकड़ दिया। तूने खुद को भगवान समझ लिया, और वही तेरी सबसे बड़ी मूर्खता थी। मैं चुप था, इसका मतलब ये नहीं कि मैं हार गया था। मैं शांत था ताकि तू अपनी सारी चालाकी उगल दे, ताकि तू अपनी आत्मा तक बेच दे, और आज तू वही कर चुका है।